इसका जो है कॉन्ट्रैक्टर भी गया है और फैन मोटर भी गया है, सट गया है बा पूरा। पावर ऑफ किया, एक आदमी वो लगाएगा, कभी ये लगाएगा। मैं ये लगा देता हूँ। मोटरवा का वायरवा इधर काटा है यार, इधर से काट दिया है, काट दिया है वायर। इसमें मार्किंग होना चाहिए, 1 नंबर 2 नंबर पहुंच जाएगा। ये पैकेज ऐसी है, इसका जो है कंडेंसर फैन मोटर गया है और कंट्रैक्टर भी गया है। ग्राउंडिंग का वायर नहीं पहुंचेगा। कनेक्टर नहीं लाया ना, ऐसे जोड़ देगा।
पहले टाइट करने में। बहुत गर्म है पैनल, इसी पे बैठना पड़ेगा। या अभी हम इसका मोटर का जो है इसको टाइट कर रहे हैं। कुछ नहीं, टाइट कर रहा हूँ। तेल निकल रहा है। आज कितना टेम्परेचर है? 45 है ना? मोबाइल में यही प्रॉब्लम है ना, अब हीट होता है थोड़ा, कैमरा बंद हो जाता है, इसके लिए वीडियो हम लोग नहीं बना पाता है। ठीक है, इंसुलेशन है क्या उसमें? नहीं है, नहीं दो, इधर टेप मार देंगे। टाई टाई तो लेके आए नहीं हम लोग। बार बार मोबाइल गर्म होकर कैमरा बंद हो जा रहा है। हो गया, ये देखो तो हिला के। अभी हम लोग इसको चालू कर दिए हैं। ये वाला जो है कॉन्टेक्टर रिप्लेसमेंट किए हैं, और वो फैन मोटर दबा के चलाओ तो थोड़ा एक बार। ठीक है, हाँ सही है। तो आप लोगों ने देखा है कितना मेहनत है और कितना गर्मी है, और इतना गर्मी में हम लोग इस जो है मोटर लगाए और एक कॉन्टेक्टर लगाए। इसमें थोड़ा गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसके लिए प्रॉब्लम होता है। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जो आपके सामने है जो चल रहा है अभी, जो हम लोग मोटर लगाए हैं।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।